আজ কলকাতায় গণতান্ত্রিক ঐক্য জোটের প্রেস ক্লাবে এক কনফারেন্স হয়। সেখানে বিভিন্ন ধর্মীয়, রাজনৈতিক ও অরাজনৈতিক দল সবাই একত্রিত হয়ে এক প্রেস কনফারেন্সে সেখানে আলোচনা হয় এবং সর্বসম্মতিক্রমে যে সিদ্ধান্ত হয় যে আমরা এই লোকসভায় বিভিন্ন কেন্দ্রে আমরা এই লোকসভায় বিভিন্ন কেন্দ্রে এই গণতান্ত্রিক ঐক্য জোট প্রার্থী দেবে এবং তারা লড়বে এবং তারা প্রত্যেকটি কেন্দ্রে কেন্দ্রে প্রার্থী দেওয়ার জন্য একটা চেষ্টা চালাচ্ছে। আসুন আমরা তাদের মূল বক্তব্য শুনে নিই। আমাদের প্রথম পলিসি হচ্ছে যে 70 বছর ধরে ভারতবর্ষের যে রাজনীতি আমরা দেখে এসেছি তাতে জনগণ ঠকেছে, জনগণ অবহেলিত, বঞ্চিত। যে ক্লাসলেস সোসাইটি তৈরি করার কথা ছিল তা হয়নি। আমাদের দেশের যুব সম্প্রদায় অসংখ্য বেকারত্বদেরকে ঠকানো হয়েছে, শিল্প গঠনের নামে তাদেরকে কেবলমাত্র ধোঁকা দেওয়া হয়েছে। যে অর্থনৈতিক শোষণমূলক অর্থনৈতিক ব্যবস্থাপনা সেও কায়েম আছে, একদিকে অতি ধনী একদিকে অতি গরিব। আর সবচেয়ে বড় যে 5 বছরে কেন্দ্রে যে সরকার দেখলাম সে সরকার কেবলমাত্র ফ্যাসিস্ট কায়দায় চালালো এবং সেখানে দেখলাম একটা কমিউনিটি, তারা একটা ফিয়ারফুল পরিবেশে তারা তাদের অবস্থান, তারা একটা ভয়ঙ্কর পরিস্থিতির সামনা করছে। তাই আমরা মনে করি এই ফ্যাসিস্ট শক্তিকে পরাস্ত করতে হবে। আর বাংলাতেও যে ডেমোক্রেটিক, যে অ্যান্টি ডেমোক্রেটিক ফোর্স আমরা দেখছি সে তারও আমরা বিরোধিতা করছি, ঘোর বিরোধিতা করি। গণতন্ত্র এবং সেকুলারিজমকে ভারতবর্ষের ময়দানে খুবই প্রয়োজন আছে একটা বহুত্বের সমাজ ব্যবস্থায়। তো যে সমাজে সর্বস্তরের মানুষকে সেফটি, সিকিউরিটি এই বিষয়টাকে সামনে রেখে সরকার আগে আসবে এবং পিস এস্টাবলিশের জন্য চেষ্টা করবে, একটা গণতান্ত্রিক পরিবেশ, গণতান্ত্রিক কাঠামো তৈরির জন্য, একটা শক্তিশালী জাতি গঠনের জন্য আগিয়ে আসবে। আমরা কেবলমাত্র সরকারের কৌশল দেখলাম কী করে ক্ষমতায় টিকে থাকা যায় আর কী করে ক্ষমতায় আসা যায়। তো এটা ডেমোক্রেসির জন্য অত্যন্ত বিপজ্জনক। তাই আমি মনে করি ভারতবর্ষের গণতন্ত্রকে শক্তিশালী করতে আর ভারতবর্ষের সেকুলারিজম আইডিয়াটাকে এস্টাবলিশ করতে ওয়েলফেয়ার পার্টি অফ ইন্ডিয়া জনগণের সামনে এসেছে, জনগণের সামনে কাজ করবে এবং ভারতবর্ষে একটা শক্তিশালী জাতি গঠনের জন্য আমাদের প্রচেষ্টা থাকবে। মেরা নাম ডক্টর এস কিউ আর ইলিয়াস, মই ন্যাশনাল প্রেসিডেন্ট ফর ওয়েলফেয়ার পার্টি অফ ইন্ডিয়া। देखिए ये बात 2019 का जो इलेक्शन है वो बहुत इम्पॉर्टेंट इलेक्शन है। हम ये समझते हैं कि इसमें भारत के की आइंदा का शेप तय होगा, ये देश एक सेकुलर डेमोक्रेटिक कंट्री रहेगा या इसमें फासिज्म आ जाएगा। तो हम समझते हैं कि देशवासियों के सामने एक बहुत ही बड़ी चुनौती है कि वो सोच समझकर फैसला करें। होना तो ये चाहिए था कि पूरे देश की सत्ता पर एक ही अलायंस बनता, एक एनडीए के खिलाफ में एक तमाम ताकतें जुड़ जाती और वो एक अलायंस बनाकर उनसे मुकाबला करती। लेकिन ठीक है, रीजनल सतह पर अलायंसेज बन रहे हैं लेकिन बहुत सारी सेकुलर पार्टियां इस अलायंस का पार्ट नहीं है। हम समझते हैं कि उनको भी इसका पार्ट बनाना चाहिए, जिसमें वेलफेयर पार्टी ऑफ इंडिया भी है। मजबूरन ये है कि हमको बहरहाल अपनी सीटों पर लड़ना है। अगर कोई सेकुलर पार्टी इसके लिए तैयार होती है कि वो बात करने के लिए तैयार है तो हम अपनी सीटों के बारे में गौर कर सकते हैं, उसको कम कर सकते हैं। लेकिन बहरहाल हमने इस वक्त में पूरे देश की सतह पर 20 सीटें के लड़ने का फैसला किया है, जिसमें 5 सीटें बंगाल में हैं, 6 सीटें केरला में हैं, 3 सीटें महाराष्ट्र में हैं, 1 सीट राजस्थान में, गुजरात में और आपके तेलंगाना में लड़ा है। तो बहरहाल हम समझते हैं कि ये इलेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट इलेक्शन है और इलेक्शन के अंदर इश्यूज पर बात होनी चाहिए। हमें अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कोई भी पॉलिटिकल पार्टी जो समाज के सामने जो समस्याएं हैं उस पर कोई बात नहीं कर रही है और सिर्फ इमोशनल इश्यूज के ऊपर में बात हो रही है और असल इश्यूज से लोगों को भटकाया जा रहा है। तो जो रियल इश्यूज हैं लोगों के सामने, बेरोजगारी बहुत बड़ा इशू है, एम्प्लॉयमेंट का बहुत बड़ा इशू है, पॉवर्टी का बहुत बड़ा इशू है, एजुकेशन का बहुत बड़ा इशू है और फ्रेटर्निटी का बहुत बड़ा इशू है कि देश के अंदर जो सेकुलर फैब्रिक है, जो डेमोक्रेटिक फैब्रिक है, जो सोशल फैब्रिक है वो बाकी रहेगा या नहीं रहेगा। तो इस देश के आगे बढ़ने और तरक्की करने का आधार इसके ऊपर में है कि ये एक सेकुलर डेमोक्रेटिक और देश रहे और इसके अंदर सबके दरमियान भाईचारा रहे। पुलवामा में जो अटैक हुआ था, टेरर अटैक, उस पर आपकी पार्टी का क्या रिएक्शन? हमारी पार्टी ने इस पर बहुत साफ बात कही है कि जो कुछ हुआ बहुत गलत हुआ, इतने बड़े पैमाने पर हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस की जाने गई हैं
और ये देश के लिए एक बहुत बड़ा सवाल है, और हम समझते हैं कि हमारी सहानुभूति है उन परिवारों के साथ में जिनके लोग मारे गए हैं, लेकिन साथ ही साथ हम समझते हैं कि ये एक बहुत बड़ा सिक्योरिटी लैप्स है, इंटेलिजेंस की इनपुट्स मौजूद थे, उसके बावजूद भी इसके लिए कोई ऐसी साधन नहीं किया गया कि इस तरह का हमला नहीं हो गया। ये एक बहुत बड़ा सवाल है कि ये गवर्नमेंट जो ये कहती है कि हमने टेररिज्म को खत्म कर दिया, ये गवर्नमेंट जो कहती है कि हम कश्मीर में इनकी गवर्नमेंट है, यानी मतलब ये कि सदर राज लगा हुआ है वहाँ पे, गवर्नर राज लगा हुआ है वहाँ पे, तो ये सवाल पैदा होता है कि इतना बड़ा कन्वॉय जा रहा है तो उसके लिए पूरी कोशिश की जाती है कि उससे पहले वो उसको सिक्योरिटी को देखा जाए, और वहाँ पे हर 50 मीटर के फासले पे एक आदमी खड़ा होता है, इसके बावजूद भी एक कार 300 किलो एम्युनिशन लेकर वहाँ पहुँच जाती है और वो हमला कर देती है जिसमें हमारे 45 लोग मारे जाते हैं। तो ये एक बहुत बड़ा चिंता का सवाल है देश के सामने, ये सिक्योरिटी लैप्स का इसका इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए, कौन लोग रिस्पॉन्सिबल है जिसकी वजह से ये सिक्योरिटी लैप्स हुआ है उसका इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए, और हम समझते हैं कि पहली रिस्पॉन्सिबिलिटी इस देश के गृह मंत्री को लेना चाहिए थी, प्रधानमंत्री को लेना चाहिए थी, उनको रिजाइन करना चाहिए था कि हमसे एक बहुत बड़ा सिक्योरिटी लैप्स हुआ है, ये देश की पॉलिटिकल पार्टीज पे सवाल पूछना चाहिए था बीजेपी गवर्नमेंट से कि इतना बड़ा घातक हमला हुआ, 42 लोग मारे गए, इतना बड़ा 42 लोग सिक्योरिटी फोर्सेस के किसी हमले में नहीं मारे गए अब तक के, लेकिन उस पर गृहमंत्री को और प्रधानमंत्री को अपना जो है रेजिग्नेशन पेश करना चाहिए देश के सामने कि हमसे सिक्योरिटी लैप्स हुआ है और हम इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी कबूल करते हैं। बोलो सरवार हसन, वेलफेयर पार्टी ऑफ इंडिया पश्चिमबंग राज्य साधारण सम्पादक। आज के हमारा আগামী লোকসভা নির্বাচনকে সামনে রেখে আমরা কেন নির্বাচনে প্রতিদ্বন্দ্বিতা করতে চাই সে বিষয়ে বিস্তারিত এখানে আলোচনা করা হয়েছে, এবং প্রথম দফার নির্বাচনী লিস্ট এখানে পাবলিশ করা হয়েছে যে সারা ভারতবর্ষে প্রায় 20টা জায়গায় আমরা প্রতিদ্বন্দ্বিতা করছি এবং পশ্চিমবঙ্গের 6টি জায়গায় আমরা প্রতিদ্বন্দ্বিতা করছি, এবং এই প্রতিদ্বন্দ্বিতা করার উদ্দেশ্যই হচ্ছে যে ভারতবর্ষে ফ্যাসিবাদী শক্তির মোকাবিলা করা এবং অগণতান্ত্রিক শক্তির মোকাবিলা করা, একটা ফ্যাসিবাদ বিরোধী নির্বাচনী এজেন্ডাকে সামনে রেখে আমরা এই নির্বাচনে অংশগ্রহণ করছি। কর্মসংস্থান, বেকারত্ব যেভাবে আমাদের দেশে বাসা দানা বেঁধেছে, সেই বেকারত্বকে কিভাবে তার সমাধান করা যায় তার জন্য যোগ্য পার্লামেন্টারিয়ান দরকার ভারতবর্ষের পার্লামেন্টে, সেই ধরনের যোগ্য ব্যক্তিদেরকে আমরা পার্লামেন্টে পাঠাচ্ছি যাতে করে দেশের যে বড় বড় সমস্যাগুলো আছে সেই সমস্যাগুলো সমাধান করা যায়। আমরা চাই যে ভারতবর্ষে ভ্রাতৃত্বে এবং ভারতবর্ষের যে ঐতিহ্য সেই ঐতিহ্য ফিরে আসুক, আর তার জন্যই সেই যোগ্য ব্যক্তিদেরকে আমরা পার্লামেন্টে পাঠাচ্ছি। আচ্ছা, এমন মনে হচ্ছে না যে আপনারা দাঁড়িয়ে কিছু ভোট কাটার ছাড়া আর কিছু করতে পারবেন? আমরা যে সিটগুলো এখানে অ্যানাউন্সমেন্ট আমরা করছি যে, এবং আমাদের বক্তব্যের মাধ্যমে আমরা বলেছি যে ফ্যাসিবাদী এবং অগণতান্ত্রিক যে শক্তি আছে তার বিরুদ্ধে আমাদের লড়াই, সেই লড়াইয়ের ক্ষেত্রে আমরা আমাদের এই সিটগুলোর মধ্যে কোনোরকম সেরকম সম্ভাবনা নাই যে ফ্যাসিবাদদের কোনো ভোট আমরা কেটে নেব, বরং এখানে কোনো ভোট কাটাকাটি নয়, বরং আমরা একটা স্ট্রং গভর্নমেন্টকে এগিয়ে দেওয়ার উদ্দেশ্যেই আমরা প্রতিদ্বন্দ্বিতা করছি। আপনি বলছেন জাতিবাদী এবং অগণতান্ত্রিক, ফ্যাসিবাদ এবং অগণতান্ত্রিক শক্তি যেটা আমরা তো দেখছি গোটা ভারতবর্ষে, আপনাকে অফার দেয় তৃণমূল থেকে বা অন্য তাতে যাবেন আপনারা? আমরা ওই তো ফ্যাসিবাদী শক্তি এবং অগণতান্ত্রিক শক্তির বিরুদ্ধে যারা আছে তাদের সঙ্গে আমরা যাবো। অবশ্যই আমরা যাবো, তারা যদি এই শক্তির বিরুদ্ধে লড়াই করতে, তারা যদি, আমরা তো তার সহযোগিতা আমরা নেবই। ইলেকশন কে সময় इस कदर जाकर के भयावह एक माहौल पैदा कर दिया जा रहा है, फेयर साइकोसिस, और उसमें एक जो हमारे देश के वारसी हैं कश्मीरी, वो हिंदुस्तान में जहाँ भी रह रहे हैं तो वो एक्चुअली हमारे अंग हैं, वो हम तो ये चाहते हैं कि वो सब मिलजुल करके सब देश की तरक्की में आगे बढ़े, लेकिन हो क्या रहा है कि आज हमारे इंस्टीट्यूशन का एक गवर्नर ये भी कहता है तो उसके माल का बाइकआउट करो, इसकी हम भर्त्सना करते हैं, वी कंडेम इट, और हमारी पार्टी जब इस पर आएगी तो हम इन तमाम तर मुद्दों को और ये फेयर के माहौल को हम बहुत ही अच्छी तरह से दूर भी करेंगे
और भाईचारे के माहौल को ज्यादा से ज्यादा आगे बढ़ाने की कोशिश करेंगे। ये वेलफेयर पार्टी ऑफ इंडिया सबके साथ इंसाफ, सबके साथ, सबका साथ विकास और सबके साथ दोस्ती भाईचारगी का ये माहौल लेकर के जो गंगा जमनी तहजीब हमारी खत्म होती जा रही है उसको फिर लाने की हमारी चेष्टा होगी, कोशिश होगी। धन्यवाद।